Don't miss this. The powerful dua after sneezing everyone should know. रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब तुम में से किसी को छींके तो उसे कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। हर किस्म की तारीफ अल्लाह ही के लिए है, और उसके भाई या दोस्त को कहना चाहिए यरहमुकल्लाह। अल्लाह आप पर रहम फरमाए। और जब इसका भाई उसे ये कहे तो वो ये कहे यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम। अल्लाह आपको हिदायत दे और आपका हाल दुरुस्त करे।